बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेबे होली रे बड़ वर्षा आशंका होली को धोईदेव बड़ वर्षा प्रबल छेचिब काचिब घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिब एने सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग विभाग। तेबे जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतो। तेबे राति पाहिले रंगर पर्व होली आउ एही पर्व को छुआठार बुढ़ा समस्ते बेस आनंदर सहित उपभोग करती आसंता काली प्राय सब प्रकार प्रस्तुति सरलाणी किंतु यारि भितर कहुच्छे कि होली पूर्व पागरे परिवर्तन हो पारे एवं वर्षा छेची पारे। तेबे उत्तर भारत पूर्व भारत को पाग पुणी थे परिवर्तन होगाक जाऊँगी आकलन कर भारत पाणीपाग विभाग आईएमडी होली पूर्व एक पाणीपाग सतर्कता जारी करिछि। विभाग अनुसार होलीर 24 घंटा पूर्व एवं होली दिन अनेक राज्य में प्रबल वर्षा और झड़ वर्षा हो पारे। यही समय मध्य घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार संभावना रही। किछि स्थान में पवन बेग घंटा प्रति 40 ରୁ 60 किलोमीटर पर्यंत पहुंची पारे। पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि आगामी 5 दिन मध्य उत्तर पश्चिम भारतर समतल अंचल में सर्वाधिक तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री सेल्सियस वृद्धि पाइपे। आगामी 5 दिन मध्य भारत में तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री सेल्सियस वृद्धि पाइब। छत्तीसगढ़ एवं विदर्भ में आगामी 3 दिन मध्य 2 ରୁ 3 डिग्री सेल्सियस वृद्धि पाइपे। देशर केउ अंश में तुषारपात हो पारे। आसाम मेघालय और अरुणाचल प्रदेश में आज हल्का मध्यम धरण वर्षा और झड़ वर्षा हो पारे। 4 ରୁ 8 मार्च मध्य जम्मू काश्मीर और लद्दाखर विच्छिन्न स्थान में वर्षा और तुषारपात होबार संभावना रही। 7 और 8 मार्च में हिमाचल प्रदेश और 8 मार्च में उत्तराखंड में हल्का वर्षा हो पारे। आज पंजाब हरियाणा और उत्तर प्रदेश में प्रबल वर्षा और प्रबल पवन होबार संभावना अच्छी। आज बिहार झारखंड और ओडिशा रे घंटा प्रति 15 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार संभावना रही। दिल्ली बिहार पाणीपाग अवस्था होली रे दिल्लीर पाग स्वाभाविक रहिबो। घंटा प्रति 10 ରୁ 15 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार संभावना रही। सकाळे सामान्य ठंडा अनुभूत हेबो एवं अपराह्न रे तापमात्रा वृद्धि पाई पारे। आज दिल्ली रे वर्षार कोनोसी सतर्कता नहीं। सर्वाधिक तापमात्रा प्राय 31 डिग्री सेल्सियस और सर्वनिम्न तापमात्रा 17 डिग्री सेल्सियस रही बोली आशा करा जाउछि। आसंता काली पूर्व उत्तर प्रदेश में हल्का झिपिझिपि वर्षा हेबो जहाँ तापमात्रा को 1 ରୁ 2 डिग्री सेल्सियस ह्रास करिपारे। गोरखपुर देवरिया गाजीपुर जौनपुर आजमगढ़ और मिर्जापुर में हल्का वर्षा होबार संभावना रही। पश्चिम और मध्य उत्तर प्रदेश अनेक जिले में गरम बढ़ी पारे। लखनऊ में सर्वाधिक तापमात्रा 32 डिग्री सेल्सियस और सर्वनिम्न 16 डिग्री सेल्सियस रही पारे। होली रे बिहार में पाग स्पष्ट रहिबो वर्षा होबार संभावना नहीं किंतु किछि जिले में तापमात्रा बढ़ी पारे। पटना गया मुजफ्फरपुर दरभंगा और आखपाख जिलागुड़िक गरम आशा कर जाउछि। पहाड़िया अंचल में पाणीपाग अवस्था उत्तराखंड में होली रे पाग स्पष्ट रहिबो किंतु मार्च 8 तारिख में वर्षा आरंभ होबार संभावना रही। मनाली में सर्वाधिक तापमात्रा 5 डिग्री सेल्सियस और सर्वनिम्न तापमात्रा -6 डिग्री सेल्सियस रहिबो बोली आशा कर जाउछि। जम्मू और काश्मीर में किछि जिले में होली रे वर्षा हो पारे जेतेबेले अनेक अंचल में तापमात्रा वृद्धि पाउछि।